are going to tell you about that how obesity can rule your life forever. That how are you not able to do a sustainable weight loss? Why your weight keep on coming back? All those videos and the testimonial which you are seeing on Instagram or Facebook or any other portal, what they are showing is like they're giving you a small journey. And that sometime is like, and we don't know the what so of that, that after 10 years, if that's really successful, or after even 5 years. I would say I was in India for 4 months and my weight, some of my weight came back. But why? Why was that? What are other influences or the effectors which may affect your weight loss journey? So let's invite Pooja, my dear friend. She is expert on this topic. And then she's studying nutrition. Like she has studied nutrition since, I think, for so many years now. So she's the best person to let us know about a little bit about this. So over to Pooja. Gee, Pooja. Yeah, hi. Priyanka, this is true that the weight loss and obesity is a vicious cycle, actually. So what happens that people and dietitians and doctors and gym instructors, they always tell you to, you know, calories, lower your calories. It's a play of calories, calories in and calories out. So it's like you eat less and move more. So that's the mantra they give it to you. And you just blame yourself for your laziness, that because you didn't do your best and you couldn't lose the weight, or if you lost that weight, it always comes back. So see, our body is not a simple, you know, conveyor belt where you put things in and the same thing will come out. It is a delicate balance of many things. We have a metabolism, we have hormones, which plays a very big role in weight loss and setting our body set weight, actually. Our body always try to maintain a homeostasis. So it's always try to maintain a balance. Mm-hmm. So our body, our body has been given a set point, a set weight. And if we try to reduce our weight from that set point, it always try to come back to that set weight. So how it does it? Like if you lose a little of weight with, you know, less calories, like if you do a dieting for 6-7 weeks and you lose, suppose you are like 90 kgs and you lose around 10 kgs. So what happened during that time, we have a set weight of 90 kgs here. I'm talking about obesity. So we're talking about, set weight is there, which is 90 kgs. So what body always want to be in that balance, in that set weight point. So what body will do, it'll increase your hunger hormones and it'll slow down your basal metabolic rate, which is the energy spent, you know, the calories out. It'll do two things. So hum bolte na that your metabolism is are main weight lose nahi kar payi because mera metabolism to bahut slow hai, humein to hawa bhi lag rahi hai ji, wo hawa nahi lag rahi hoti, wo body apne aap ko bachane ki koshish kar rahi hoti hai. Body bolti hai ki are 10 kgs lose ho gaya, that means hum kahin shayad hum kisi sukhe ka shikar hone wale hain aur shayad main mar jaungi body. So body try to protect it. Correct. And try to conserve as much as energy it has, it try to conserve that energy. Mm-hmm. So ye ek basic jisko kehte hai na story hai weight loss ki aur struggle ki jo sabke sath hai, aur ye hamare hormones play a very vital role in it, and our metabolism is number one for this whole process. While we've been taught since a childhood that kam khao, zyada chalo, calories in calories out, exercise. और सारे एक्सपर्ट मुझे यही बात कर रहे हैं. तो आई हैव सीन पर्सनली सो मेनी पीपल दैट दे विल मूव अ लॉट एंड ईट लेस, और उसकी वजह से जो आपके हॉर्मोन्स है वो और ज्यादा इम्बैलेंस होते हैं, और एक टाइम के बाद बॉडी जो हार्मोनल इम्बैलेंस है वो बॉडी के वेट पे दिखता है, आपके टेम्परामेंट पे दिखता है, इमोशंस पे दिखता है, एंड वेल बीइंग पे दिखता है. तो आप कौन सा ट्रेड कर रहे हैं, कौन सा सौदा आपको पसंद है? लाइक अ बैलेंस पर्सनालिटी जहाँ पे पूरा बैलेंस हो, इमोशनल हेल्थ हो आपकी, फिजिकल हेल्थ हो, मेंटल हेल्थ हो, स्पिरिचुअल हेल्थ हो, ना कि सिर्फ जो अभी
फिजिकल फिजिकल दिख रहा है, और वो भी बॉडी की, आपकी लड़ाई आपकी बॉडी के साथ ही है, बिकॉज बॉडी इज लाइक नॉट रेडी टू गिव अप. उसने जो सिचुएशन, जो वेट कंफर्टेबल कर लिया, माना कर लिया, अब उसको आप हिलाते हैं 10 किलो नीचे जाते हैं, तो वो वापस आपको इस सिचुएशन में लेके आएगी कि यू आर बाउंड टू पुट ऑन दोस 10 किलोस और इवन मोर. अगर वो होता है, ये विशेष साइकिल था, ये विशेष साइकिल है. जैसे कि आपने, मैं बताती हूँ कि जैसे आपने कैलोरीज कम की और आपने वेट लूज किया, फिर आपका मेटाबॉलिज्म जो है वहां पे फिक्स हो गया, आपका मेटाबॉलिज्म स्लो हो गया, बिकॉज बॉडी ट्राई टू सेव दैट एनर्जी कि ये वेट लूज कर रही है, तो वो कैलोरी आउट नहीं होने दे रहा, वो आपका स्लो डाउन योर हार्ट बीट, हार्ट रेट जिसको कहते हैं, ब्लड प्रेशर लो हो जाता है, यू फील कोल्ड. सो नॉर्मली डाइटर्स के साथ आपने देखा है कि वो एंग्शियस, इरिटेटेड, कोल्ड एंड हंग्री एंड टायर्ड रहते सारे टाइम ना, बिकॉज वो बॉडी को दे नहीं रहे जो बॉडी को चाहिए, बॉडी प्रिजर्व करने की कोशिश कर रही है अपने आउटपुट को. एंड देन यू डोंट हैव एनर्जी टू एक्सरसाइज ऑल्सो व्हेन यू आर डाइटिंग, ठीक है, यू आर मोस्टली चिड़चिड़ा एंड इरिटेटेड, दैट इज बॉडी ट्राइंग टू सेव, बिकॉज बॉडी डजंट वॉन्ट योर एक्स्ट्रा एनर्जी टू गो आउट. सो इसलिए वो अपना बेसल मेटाबॉलिक रेट स्लो कर देती है. और फिर होता क्या है कि आपका मेटाबॉलिज्म स्लो हो गया, तो आप जो भी खा रहे हो आपको लग रहा है, बिकॉज बॉडी इज ट्राइंग टू सेव दैट थिंग, इट्स नॉट लेटिंग इट आउट ऑफ द कैलोरी, आउट नहीं करने दे रही. एंड देन आप फिर फिक्स हो जाते हो, फिर आपका वेट लॉस नहीं हो रहा, फिर आप बोलते हो कि नहीं मेरे को तो और करना है, फिर आप और कैलोरी गेन करते हो और आपका फिर मेटाबॉलिज्म और स्लो हो जाता है, आपका बेसल मेटाबॉलिक रेट और स्लो हो जाता है, क्योंकि बॉडी फिर बचाने की कोशिश करती है. तो ऐसे करते करते कई डाइटर्स ये यो यो डाइट्स में होते हैं, तो होता क्या है कि एक टाइम आता है जब आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हो, आपका वेट लॉस नहीं हो रहा और आपने बहुत कम खा रहे हो, आप मतलब काइंड ऑफ भूखे ही रह रहे हो सारे दिन, बट आपका फिर भी वेट लॉस नहीं हो रहा क्योंकि आपका मेटाबॉलिक रेट स्लो है. तो आप फिर उस टाइम पे बोलते हो कि फाइनली हो गया इनफ, छोड़ के यू कम बैक टू योर ओन ईटिंग हैबिट्स. तो तब लेकिन आपका मेटाबॉलिक रेट तो स्लो ही है, अब आप जो भी खा रहे हो वो आपको डबल लग रहा है, मतलब आप बहुत जल्दी पुट ऑन कर रहे हो, बिकॉज बॉडी इज इन द सेविंग मोड. सो आप डबल ट्रिपल आपको होता है कि इंटेलिजेंटली सेड दैट या एंड व्हेन यू व्हेन इट कम नहीं कहा जा सकता था ये, एंड व्हेन इट कम बैक्स मोर एक्चुअली, क्योंकि आपका मेटाबॉलिक रेट स्लो है. सो आपने अपने अपने बॉडी के साथ बेसिकली यू फाइटिंग अगेंस्ट योर ओन बॉडी, आप अपने हार्मोन्स के साथ फाइट कर रहे हो, बॉडी ट्राइंग टू बैलेंस टू द सेट वेट एंड यू आर ट्राइंग टू फाइट इट बैक. तो ये अगर हम ये सब छोड़ के सोच हार्मोन्स की तरफ कंसंट्रेट करें, अपनी बॉडी का सेट वेट पॉइंट को कम करने की कोशिश करें, तो दैट विल बी अ मोर इंटेलिजेंट अप्रोच. ऐसे जैसे कि आप बच्चों को फोर्स कर रहे हैं कि ये करो रादर देन उनके साथ बैठ के समझा रहे हैं कि ये सारी ऑप्शंस हैं आपके पास, और अपनी बॉडी को आप अपने आप को वो बच्चा ट्रीट कर सकते हैं कि अपनी बॉडी के साथ खुद हम बात करते हैं और खुद देखते हैं कि कौन सा वेट हम नया वेट, क्योंकि हम जो ओबेसिटी में है, वेट बढ़ा हुआ है, वो दिख रहा है हमें कि ज्यादा है, पर बॉडी नहीं समझ पा रही क्योंकि बॉडी अपनी इनसिक्योरिटीज में है. वेट कम कर दिया तो बॉडी को लगता है थ्रेट में है, कहीं सूखा है, अकाल है, बाढ़ है, कुछ ऐसा है. हम लोग जो ह्यूमन है, दैट्स ट्रू, बिकॉज़ हम ह्यूमन बीइंग्स आर बीइंग, हमारी जनरेशन, हमारी जो ह्यूमन पॉपुलेशन है वो कैसे अभी तक बची हुई है, बिकॉज हमारा एक ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम होता है जो हमें बताता है कि आर वी सेफ, आर वी सेफ, सो इट ऑलवेज लुक आउट फॉर दैट. सो ये एक ये जो फेमिन जो होती थी, बाढ़ है, सूखा ग्रस्त है, सब ये सब हमारी हमारे जेनेटिक्स में इम्प्लांटेड है, और हमारी बॉडी अपने आप को बॉडी को नहीं पता कि आप डाइटिंग पे हो. वेलनेस की हम बात कर रहे हैं पूजा, तो जितने इंसिडेंसेस हमारी लाइफ में हुए, इवन हमारी लाइफ में नहीं, हमारे एंसेस्टर्स की लाइफ में हुए और उससे भी पहले जो हुए, उस सब का सब हमारे जीन में इम्प्रिंट है उसका, उसका इम्पैक्ट जीन्स पे आ गया. अभी जो और जो बार्स में आप कर रहे हो, अब बार्स में वो कर रहे हो, हाँ, अब बार्स में ले रहे हो, दैट इज योर ट्राइंग टू क्लियर दोस यू नो नेगेटिव इंपैक्ट कंसीडरेशन स्टोरीज प्रोग्राम्स. तो जैसे आप लोगों में से कई लोगों ने डॉक्टर जो डिस्पेंजा के बारे में भी सुना होगा, एमडी है, मिराकुलस वर्कर है, तो वो एपिजेनेटिक्स की बात करते हैं. सी पॉसिबिलिटीज हमारे पास बहुत हैं, पर आप जो एक चीज में फंसे हुए हैं ओबेसिटी में और बार बार वेट आपका आता जा रहा है, जो लोग तो एक बार ट्रैक में आ गए और उन्होंने, जैसे हमारे मेरे प्रोग्राम में क्या होता है, आपका ब्लड वर्क होगा और उसके हिसाब से डाइट होगी, हार्मोनल बैलेंस होंगे, सो दैट
अब वापस उसमें नहीं जाते, साथ में योगा है ताकि ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम रेस्ट और डाइजेस्ट है वो एक्टिव रहे rather than आपका fight and flight, वो एक्टिव रहे. तो हम वो इससे जो डर है हमारे जो कंसिडरेशन स्टोरीज है वहां से हम योगा की मदद से यहाँ आ जाते हैं, which is rest and digest, either rest कर रही है body, digest कर रही है. And that's so true, Priyanka. The fight and flight ही है, calorie in and calorie out actually. Exactly. So what we are pointing exactly. towards your metabolic program, जिसमें हम बात करेंगे कि हम hormones को कैसे regulate करेंगे. और जैसे because I'm so impressed with your program, I've taken your program and I just started. So मैं बताऊंगी आपको कि क्या results रहे. Right. But it's more scientific and it's more you know pro to your body. Not anti against your body like calories in and calories out and you know portion reduction. It's not that. चीज और add करना चाहूँगी पूजा यहाँ पे कि कभी भी आप अपनी weight loss journey को ऐसे मत लीजिए कि 3 महीने में आपको बस पतले हो जाना है. हाँ आपको रिजल्ट पहले वीक से आता है, दूसरे वीक से आता है, सो दैट आपको कॉन्फिडेंस आए कि why should you continue this journey? Is it rewarding? पर ऐसी जर्नी आप ऐसा सौदा क्यों करेंगे, ऐसा ट्रेड क्यों करेंगे जो बार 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 आपको इन्वेस्ट करना पड़ रहा है, बार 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 आपको चीजें, आपने वेट लॉस कर लिया, डील डन, फिर वापस आ गया. कुछ ऐसा परमानेंट नहीं है इसका सोल्यूशन. सो वील टॉक अबाउट दैट परमानेंट सस्टेनेबल सोल्यूशन इन आर नेक्स्ट एपिसोड. तो हमने इंसुलिन रेजिस्टेंस की बात करनी थी, पर आज का टाइम देख कर हम वीडियो शॉर्ट एंड स्वीट बनाना चाहते हैं, बट इनफ चीजें हमने कंसिडर करी है यहाँ पे, कवर करी है कि क्या डर है बॉडी का, ओबेसिटी क्यों होती है और ओबेसिटी वापस क्यों आ जाती है, और मेटाबॉलिज्म की वजह से आप हॉर्मोन्स से बाहर निकल सकते हैं, इम्बैलेंस में जा सकते हैं, और बॉडी को क्या ऐसा थ्रेट है जो आप खुद ही अपने स्ट्रगल आपकी बॉडी के साथ है, और ये चीजों का परमानेंट इलाज है, लाइक सस्टेनेबल वेट लॉस पॉसिबल है. अगर आप इतने फूल बन जाएंगे, जैसे मैं इंडिया में 4 महीने थी एंड आई वाज जस्ट इनटेकिंग एंड आई वाज वरीड दैट मैं कनाडा कब वापस आऊंगी, तो वो चीज को बैलेंस जैसे ही हम करते हैं, बट आई डिड नॉट पुट ऑन मच, 4 किलो वेट चढ़ा के आई एंड आई नो हाउ टू ब्रिंग दैट डाउन, बट आई वाज ओके आल्सो दैट आई एम ईटिंग एंड इट विल कम डाउन इजीली बिकॉज़ योर सेट वेट इज लो. So it'll come down easily. ऐसा नहीं है कि obesity ही problem है. अगर जो जो पतले लोग हैं वो weight gain करने की कोशिश करते हैं तो उनका gain भी easily नहीं होता because उनका set weight low होता है. हम इसके बारे में बात नहीं करते because पतला तो everybody is like people are mostly लोग पतले से मोटे होने चाहते हैं. But कई पतले लोग जो frustrated हैं who wants to gain weight उनका भी नहीं होता gain weight because the set body point homeostasis. It's about homeostasis and your hormones always try to balance. Yeah, yeah. You have it's that negative feedback loop. Yeah, and that negative feedback loop balance करना. Balance. और जितने लोग यहाँ पे ये program देख रहे हैं अभी, ये show, ये episode देख रहे हैं, अगर उनको weight gain करना है, we have the solution. Very scientific, systematic. जिनको weight lose करना है, उनके लिए भी very scientific, systematic. तो अभी आने वाले कुछ एपिसोड्स में हम ऐसी ही बातें करेंगे. We'll talk about I need to talk about insulin. Next episode पे पहले insulin पे बात करेंगे क्योंकि वही fat storage hormone है हमारी body का. और next is cortisol. So we'll talk about that one by one.